हेलो गाइस, आई एम बैक। आज मैं खाने वाली हूँ चिकन मटका बिरयानी विथ स्पाइसी होल चिकन करी, एग बॉइल्ड, एक्स्ट्रा ग्रेवी एंड ऑनियन रायता। गाइस, इन सबकी रेसिपी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। प्लीज चेकआउट कर लेना। स्पेशली इसका मैं भी पहली बार खाने वाली हूँ। बहुत डिलीशियस